भारत माता के वीर सपूत जिन्होंने हर युद्ध में दुश्मन के होश उड़ा दिए। ये है भारतीय सेना की राजपूताना राइफल्स, जो 1775 में बनी भारत की सबसे पुरानी रेजिमेंट है। हर जंग में अदम्य साहस और वीरता से दुश्मनों का सफाया किया। कारगिल हो या 1971 का युद्ध हो या फिर 1965 का, हर जंग में इनका पराक्रमी इतिहास रहा है। राजपूताना राइफल्स ने 6 परमवीर चक्र, 44 महावीर चक्र और 152 वीर चक्र हासिल किए। यह सिर्फ एक रेजिमेंट नहीं, यह है भारत की आन बान और शान राजपूताना राइफल्स। इनका नारा है वीर भोग्या वसुंधरा, यानी वीर ही धरती के सच्चे हकदार होते हैं। इनके सम्मान में कमेंट में जय हिंद जरूर लिखें।